ये बसंत ऋतु है। इसमें लोग सर्द ऋतु के जाने से जुखाम, खांसी, बुखार, श्वास, कफ जनित रोगों से बहुत प्रभावित हैं। इसके लिए आप लोग जंगल में एक अरुषा नाम की औषधि, जिसे बाशा कहते हैं, उसका उपयोग करें। उसके बारे में कहा है कि जब तक ये पौधा ज़मीन पर है तब तक किसी को खांसी, जुखाम, कफ, श्वास, दमा, टीबी से परेशान होने की आवश्यकता ही नहीं है। इसके अलावा आपके घरों में आप देखेंगे इलायची है, बड़ी इलायची, काली मिर्च है, और आपका ये पीपली है, शहद है। इन सब को भी, इसमें नमक है, दाख है, इन सब को मिलाकर इनका एक अवलेह बना लें और उसे चाटते रहें तो भी आपको मुनासिब फ़ायदा हो जाएगा। इन कफ, खांसी वगैरह से, जुकाम वगैरह आपके ठीक हो जाएंगे। ये किचन आपका पूरा आयुर्वेदिक अस्पताल है। इसको अगर आप जान लेंगे तो अनेक रोगों से आप मुक्ति पा सकते हैं। तो खांसी, बुखार, खांसी, कफ संबंधी रोगों के लिए ये मैं समझता हूँ पर्याप्त जानकारी है। इसे आप इस्तेमाल करें और इससे लाभान्वित हों। धन्यवाद।